हेलो फ्रेंड्स, ये मारुति सुजुकी का रिट्स है। इसमें मिसिंग का प्रॉब्लम हो रहा है। जो कि इसमें प्रॉब्लम है, जैसे हम सेल्फ ले रहे हैं तो एक्सीलेटर के बगैर स्टार्ट नहीं हो रहा गाड़ी और बहुत इंजन मिस फायर है। जो आज मैं इसमें डायग्नोसिंग करूँगा कि प्रॉब्लम किस चीज़ का है। इसमें लैपटॉप वगैरह लगा रखा है, उसमें कोड कोई दिखा नहीं रहा है। ये देख रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम हो रहा था। डायग्नोसिंग थोड़ा हार्ड हो रहा था कि लैपटॉप में भी कोई कोड नहीं आ रहा है और मिस फायर भी है इंजन। तो मैंने इसका इशू वगैरह भी रिप्लेस करके देख लिया हूँ। तो मैं आगे बताने वाला हूँ कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ एक्चुअली था। तो मैं पूरा वीडियो नहीं बना पाया, काम काज कुछ ज़्यादा लोड था। इसका मैंने इग्नाइटर भी चारों चेंज कर लिया हूँ। देख रहे हैं, ये इग्नाइटर मैंने चारों चेंज कर लिया। इसका इंजेक्टर वगैरह भी चेंज कर रखा हूँ। और ये इशू है एसीएम है, मैंने इसको भी रिप्लेस कर लिया। देख रहे होंगे, ये देख रहे हैं, मैंने नया वाला लगा रखा हूँ। देख पा रहे होंगे, मैंने सही से लगा रखा हूँ। तो मैं इसका प्रॉब्लम बता दे रहा हूँ कि कहाँ पे प्रॉब्लम है एक्चुअली। ठीक है, ये जो देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक ईजीआर वाल है, इसमें प्रॉब्लम है। जो कि ये ओपन नहीं हो पा रहा सही तरीके से, जो इसलिए ये मिसफायर है। अब मैं इसको खोलने वाला हूँ, ये वाल को 12-13 का स्पैनर से मैं इसको खोलूँगा। 2 नट है, 12 का इसमें बोल्ट है स्टड, उसको लूज कर लूँगा। इसको मैं बाहर निकाल लूँगा, फिर इसको रेस्टॉप वगैरह से साफ़ कर दूँगा प्रॉपर अच्छे तरीके से। जो वाल जाम है उसको बढ़िया से फ्री कर दूँगा, फिर उसके बाद इसको वापस सेट करूँगा। इसको मैंने बाहर निकाल लिया, देख रहे हैं गरम है, ज़्यादा थोड़ा गर्म हो गया। मैं इसको वॉश करूँगा। देख रहे हैं, ये इसका सिम है, क्लीन कर रहा हूँ। इसको बढ़िया से साफ कर लूँगा मैं, फिर इसके बाद इसका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। मैंने इसको वॉश कर लिया बढ़िया से। इसमें थोड़ा सा इंजन ऑयल डाल दूँगा ताकि इसमें का जो वाल है वो फ्री हो जाए। देख पा रहे होंगे, इसमें वाल है, इसमें एक वाल है। तो वाल जो है जाम हो जाने के कारण ये मिसिंग होने लग गया। तो हमें भी पता नहीं चल रहा था कि इशू वगैरह, हमने सारा चीज़ चेंज करके देख लिया, इंजेक्टर इग्नाइटर वगैरह सारे चीज़ चेंज करके देख लिया, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था। फिर लास्ट में जाके हमने इसको सफाई कर रहे, फिर इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये देख रहे हैं, मैंने इसको फ्री कर दिया। ये देख रहे हैं, फ्री हो गया। देख रहे हैं, फ्री हो गया बिल्कुल। मैंने ये इंजन ऑयल डाल रखा है, ये पहले लैपटॉप वगैरह मार के मैंने साफ कर लिया, फिर उसके बाद मैंने इंजन ऑयल डाल दिया ताकि लुब्रिकेंट हो जाए, फ्री हो जाए। अब मैं इसको सेट करूँगा वापस से, फिर उसके बाद इंजन स्टार्ट करके बताऊँगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ।
थोड़ा गर्म है नहीं ना। ठीक है, अब मैं इसको टाइट कर दे रहा हूँ यहाँ से 12 के स्पैनर से वापस। टाइट कर दिया और मैं सॉकेट भी लगा दे रहा हूँ इसको। सॉकेट लगा दिया, बैटरी वायर टेम्पररी टाइट लगा दिया, बैटरी वायर टर्मिनल टेम्पररी कर रहा हूँ। देख रहे हैं स्टार्ट हो गया इंजन। एक्सीलेटर मार और देख पा रहे हैं अभी कोई मिसिंग नहीं है। देख रहे हैं मेरा इंजन स्टार्ट है। अभी इसमें कोई मिसिंग नहीं था, जो मिसिंग था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। थोड़ा सा टाइम लगा इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। अभी कोई मिसिंग नहीं है। आशा करता हूँ कि दोस्त वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना।